नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज में आपका स्वागत है। पेश करो ब्रोंकोविन सिरप का रिव्यू। ब्रोंकोविन सिरप कंप्लीटली आयुर्वेदिक है। ये आरविन फार्मास्यूटिकल का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। ये सर्दी, खांसी, गले में खराश, लैरिंगाइटिस, ब्रोंकाइटिस, ब्रोंकियल अस्थमा की इलाज की बेहतरीन दवा है। इसके अलावा ये सांस लेने की तकलीफ को दूर करता है। ये 100% सेफ है। ये 100 ml की प्लास्टिक बोतल में आता है। फूटने की कोई रिस्क नहीं। यहाँ पे आपको आरावली का और एसी का नाम दिखेगा। ये रेस्पिरेटर की इमेज ये इंडिकेट करेगा कि आपने ओरिजिनल ब्रोंकोविन सिरप खरीदा है। देखते हैं इसका कंपोजिशन। इसमें है बहेड़ा, भरंगमूल, अडोसा, कर्कटा श्रृंगी, तुलसी लीव्स, वच, कंटकरी, पिपली, लवंग, शुंठी, कापूर, पुदीना फूल और शक्कर। ये बेस्ट कफ सिरप है। ये गले की खराश से राहत देता है। ये बलगम को पतला कर बाहर निकलता है। सांस लेने की तकलीफ में बहुत असरदार है। अस्थमा के पेशेंट भी इसे ले सकते हैं। ये 100% सेफ है, असरकारक है। ये नॉन सेडेटिंग फॉर्मूला है। आयुर्वेदिक होने की वजह से इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं। देखते हैं इसका डोसेज। इसे बच्चों में 1 चम्मच 3 बार देते और वयस्क पेशेंट में 2 चम्मच 3 बार। ये बहुत सस्ता है। इसकी कीमत है सिर्फ 80 रुपीज़ फॉर 100 ml। ये सभी मेडिकल स्टोर्स में और ऑनलाइन उपलब्ध है। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करें, ये चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।